हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फ्लेवर फ्यूजन किचन चैनल। आज मैं आपको दो तरह के कावों की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि कब्ज़ के लिए, फ्लू के लिए, खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जिन्होंने वेट लॉस करना हो दोनों कावे उनके लिए बेस्ट है। सबसे पहले सना मक्की कावा जो कि वेट लॉस के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। उसके अलावा कोरोना वायरस के दिनों में भी ये बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ था। उसके अलावा जिस किस्म की भी खांसी हो, फ्लू हो, ज़ुकाम हो, उसके लिए बेस्ट है। इसके लिए हमने 1.5 गिलास तकरीबन पानी लिया है। उसमें 1 चम्मच भरकर सना मक्की कावा शामिल कर देंगे जो कि पंसार की दुकान से इजीली मिल जाता है। हस्बे ज़रूरत इसमें चीनी शामिल करेंगे। जब ये आधा रह जाएगा और इसका कलर डार्क पिंक हो जाएगा तो मतलब हमारा सना मक्की कावा रेडी है। तो आप इसका इस्तेमाल डेली बेसिस पे तो नहीं कर सकते, लेकिन आप हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा बच्चों के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, सिर्फ बड़े इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि बच्चों के जो होते हैं बच्चों के लिए ये हैवी होता है। बड़े इसका इस्तेमाल करें। तो स्मोक के दिनों में आजकल जिस तरह स्मोक का मौसम है तो उसमें भी ये बेस्ट है। अब दूसरा कावा जो है वो बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद है, बड़ों के लिए भी। ये तो सब को तकरीबन पता ही होगा, घर घर में यूज़ होता है। ये स्मोक के लिए भी बेस्ट है। उसके अलावा फ्लू के लिए, वेट लॉस के लिए, कॉन्स्टिपेशन के लिए, जो भी आपको प्रॉब्लम्स हैं हेल्थ से रिलेटेड, उसके लिए दी बेस्ट है। वेट लॉस के लिए भी बेस्ट है। इसमें हमने 1.5 गिलास पानी लिया, उसमें 1 चम्मच भरकर हम सौंफ शामिल कर देंगे, 1 दालचीनी का पीस, 2 छोटी इलायची और साथ में थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा नमक चुटकी भर शामिल करेंगे और हमारा दालचीनी सौंफ का कावा भी रेडी है। ये दोनों कावे बहुत इफेक्टिव हैं। आजकल स्मोक का मौसम है, उसमें इन दोनों का इस्तेमाल करें। अगर आपने मेरी वीडियो को पसंद किया, लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब